अब BA, BCom, BSc और MA, MCom करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें महाकाल कंप्यूटर्स, DAV कॉलेज गेट के सामने, सिवान। जेड हेवन पेस्ट्री केक पर दे रहा सबसे बड़ा ऑफर, 3 पेस्ट्री केक पर 1 पेस्ट्री फ्री और साथ ही पाए 15% की छूट। आज ही पहुँचे जेड हेवन, खान मार्केट, अस्पताल रोड, सिवान। नमस्कार, न्यूज इंडिया तक देख रहे हैं आप और हमारा खास कार्यक्रम आप देख रहे हैं। सेहत भी जरूरी है, सेहत भी जरूरी है। इस कार्यक्रम के तहत लगातार हम लोग सिवान के अलग अलग डॉक्टर के पास जा रहे हैं और उनसे बातचीत करने का प्रयास कर रहे हैं। इस समय हम लोग पहुंचे हैं सिवान के जाने माने ENT स्पेशलिस्ट डॉक्टर सरताज आलम के पास और इनसे बातचीत करने का प्रयास करेंगे। खास तौर पे इनसे हम जानेंगे कि अभी जो मौसम का बदलाव हो रहा है, इसमें कई सारे लोगों को गले में खसखसाहट, इसके साथ सर्दी और जुकाम जैसी बीमारियों से जूझना पड़ता है। उसको लेके क्या कुछ बचाव किया जा सकता है, इस पे हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर सरताज आलम जी हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहले आपको चैनल के लिए धन्यवाद कि आपने मेरे यहाँ तक आया। और मेरा नाम डॉक्टर सरताज आलम हुआ, हम ENT स्पेशलिस्ट हैं और बिंदुसार रोड, हुसैनी मोड़, सिवान में मेरा अयान ENT हॉस्पिटल के नाम से क्लिनिक है। इस आपका जो सवाल है कि इस बदलते मौसम में बहुत सारे लोगों को सर्दी जुकाम छींक आता है, तो ये चीज़ जब मौसम चेंज होता है, जैसे ठंडे से गर्मी की तरफ हम लोग आते हैं, तो बहुत सारे लोग जो है इस चीज़ को मेंटेन नहीं कर पाते हैं कि कैसे मतलब ठंडी से उभर रहे हैं तो गर्मी में आ रहे हैं, तो किस तरह से धीरे धीरे बॉडी फिजियोलॉजी जो होता है वो मेंटेन करता है। लेकिन लोग इसमें गलती करते हैं कि एकाएक जो है ठंडा चीज़ को सेवन करना शुरू कर देते हैं। तो इससे क्या होता है कि सर्दी खांसी और मौसम जो बदलता है, लोग कपड़ा भी जो है ना पहन नहीं पाते हैं, सोचते हैं कि चलो बाहर में धूप है नहीं पहनेंगे, इससे चलते उसको ठंडा लग जाता है। तो इसमें सर्दी होता है, छींक आएगा, नाक भी बहता है, पानी आता है नाक से, नेजल ब्लॉकेज का होगा, तो ये एक तरह का राइनाइटिस इसको बोलते हैं। और कुछ लोगों को एलर्जिक राइनाइटिस भी होता है, जो एलर्जी से बहुत सारा पोलन ग्रेन है, डस्ट है, स्मोक है, उससे डेवलप होता है, तो उसको एलर्जिक राइनाइटिस भी कहते हैं, डेवलप करता है। और कुछ मौसम के चलते होता है, जिससे कि कोल्ड जो है ठंडा चीज़ खाने वाने पीने से भी होता है। बचाव के लिए क्या कुछ? तो इस बचाव के लिए है कि बदलते समय के अनुसार, जो समय बदल रहा है, जो टेम्परेचर बदल रहा है इन्वायरमेंट का, और अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन रखना चाहिए, स्लो में जो है ना प्रोग्रेस करना चाहिए। और खान पान में भी जो है ठंडा चीज़ों को जितना जल्दी जो है सेवन नहीं करना चाहिए। और ये उसका बदलाव यही है। और उसमें है क्या कि इसमें सिम्टम जो एलर्जिक राइनाइटिस होता है, इसमें ना छींक आना होता है और नाक बहेगा, पानी की तरह होगा, नेजल ब्लॉकेज फील भी होगा, ठीक है। तो इसको जो है ये सब जो है ठंडा चीज़ जो है खाने से होता है। मौसम बदलते मौसम की बात कर रहे हैं, कई सारे ऐसे लोग हैं जो गर्मी के दिनों में भी देखा जाता है, अगर थोड़ा सा आइसक्रीम खा लेंगे या फिर फ्रिज के सामने चले गए, मतलब थोड़ा सा ठंड से उनका वास्ता हुआ, तब तक वो सर्दी जुकाम हो जाता है। वैसे लोगों को क्यों हो जाता है इस तरह से? उस केस में जो है वो जो है क्रोनिक केस उसको हम लोग कहते हैं, और पेरिनियल उसको बोला जाता है, क्योंकि उसको 12 मास जो है ना उसको एक कंडीशन रहता है। तो उसमें देखा जाता है कि उसमें टॉन्सिल का क्या कंडीशन है। उसका टॉन्सिल में बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, जिसके चलते बार बार उसको खराश होते रहता है। और उसको एलर्जिक रहता है, कोल्ड एलर्जी होता है, जिसमें उसको जो है ना थोड़ा सा भी मौसम गर्म मौसम में ठंडा चीज़ खा लेने से उसको वो डेवलप कर जाता है सिम्टम। तो क्या करना चाहिए? 12 महीना परेशान। हाँ, उसको है कि उस सब चीज़ से जो है ना, जो एलर्जन है, एलर्जन से दूर रहना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। जैसे ठंडा चीज़ खाने से होता है, तो उसको गर्मी के दिन में भी ठंडा चीज़ नहीं खाना चाहिए। कई सारे मशीन भी आपके यहाँ लगे हुए हैं, जैसे हम ये देख रहे हैं, ये मशीन जो देख रहे हैं सर, ये कौन सा मशीन है सर? इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे, कैसे क्या काम करते हैं? ENT OPD मशीन है। इसमें बहुत ही स्पेसिफिक चीज़ है। इसमें सारे चीज़ इंडोस्कोपिक जो है एग्जामिन किया जाता है, नाक कान और गला का इंडोस्कोपिक एग्जामिनेशन होता है, और इसमें क्लियर विजन हर चीज़ आता है। और इसमें सक्शन भी है, ठीक है, इससे भी है, एंटी फॉगिंग इंस्ट्रूमेंट स्टेलाइजेशन का भी पावर है इसमें। इसमें हर चीज़ हम करते हैं। ये देखिए, ये आप कान में लगाएं इसको। हाँ कान है, ये पर्दा है, ठीक है, क्लियर विजन है एकदम। तो बिल्कुल क्लीन दिख जाता है ना? हाँ, इसमें हर चीज़ पता चल जाएगा एकदम आपको। देखिए
अभी के कान बिल्कुल हाँ साफ एकदम साफ दिखाई दे रहा है। नाक देखना है, मुंह खोलो। भाप नहीं भाप नहीं देना है। एक मिनट। भाप नहीं मारना है, मुंह खोलो ना, मुंह खोलो ना। देखिए देख रहे हैं। जी निकल। जी बुरा। मशीन को क्या बोलते हैं, मुंह जांच खोलो। कर रहे हैं कैसे क्या इसको है? मुंह खोलो ना, जी बाहर करो, जी बाहर करो, जी बाहर करो, मुंह बड़ा सा खोलो, आ बोलो, जी बाहर करो, आ देखिए, आ कैसे बोलो ना, जी बाहर करके, हाँ ये टॉन्सिल उबला सब चीज दिखाई दे रहा है। तो इस पे इन सभी चीजों को आप देखते हैं, क्लियरिटी आती है। क्लियरिटी आती है इससे और डायग्नोसिस में से हेल्प मिलता है। अच्छा। और ये कारण है कि मरीज का भी इलाज बेहतर होता है। इस काम के लिए मरीज को जो है गोरखपुर, पटना, कोलकाता जाना पड़ता है, जो ये सुविधा सब हम यहीं पे प्रोवाइड कर रहे हैं। और क्या क्या सुविधा है सर आपके? और ओटी है मेरे पास ऊपर है, जिसमें सब जो है इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ है। जितनी भी सर्जरी करना है ईएनटी के, उसके लिए सारे इंस्ट्रूमेंट हम लगाए हुए हैं जो एडवांस है, अप टू डेट इंस्ट्रूमेंट है। चलो, तो आप हमारा खास कार्यक्रम देख रहे थे सेहत भी जरूरी है, जिसमें सिवान के मशहूर स्पेशलिस्ट ईएनटी हमारे साथ डॉक्टर सरताज आलम जुड़े हुए थे और उनसे बातचीत कर रहे थे। उन्होंने साफ तौर पे बताया है कि बदलते मौसम में कैसे अपना ख्याल रखें और किस तरह से लोगों को 12 महीना अगर एलर्जी रहता है तो कैसे बचाव कर सकते हैं। ऐसे ही लगातार एपिसोड। जी बताइए। सूखा खांसी होता है मरीजों को, जो सूखा खांसी होता है उसको कफ नहीं आता है, उसमें खांसते रहता है, एक बार में 5 बार 10 बार खांसते रहेगा, उसको गर्दन में लगता है कि फंसा हुआ है। तो उस चीज़ का हम बेहतर इलाज यहाँ पे करते हैं। उस तरह के मरीज बहुत जगह से लोग आते हैं हमारे पास, गोरखपुर, कोलकाता, दिल्ली, पटना, हर जगह से दिखा के लोग आते हैं, और लेकिन उसके बाद बेहतर इलाज हम और उसका समाधान ढूंढे हुए हैं और हम दे रहे हैं उस तरह के मरीजों को इलाज। चलिए, तो आपको बता दें कि अगर आप इनके पास पहुंचना चाहते हैं तो इनका एड्रेस है सिवान के बिंदुसार रोड में है, हुसैनी मोड़ है, उसी हुसैनी मोड़ पे इनका क्लिनिक है अयान ईएनटी के नाम से, जहां पे डॉक्टर सरताज आलम साहब आप लोग को मिल जाएंगे। ऐसे ही लगातार खबरें दिखाते रहेंगे, बने रहिए न्यूज इंडिया तक के साथ। थायराइड, शुगर और मोटापे से हैं परेशान तो मेट्रो हॉस्पिटल सिवान है एक बेहतर समाधान। डॉक्टर MS अहमद अंतर्राष्ट्रीय कुशलताओं के साथ दे रहे हैं सेवाएं। संपर्क करें सेंटर पॉइंट, चकिया बिंदुसार रोड, सिवान।